भाई माने चमच एमती रेडियम लगेगा निहाती दरकार। देखो टेप गुड़ा उठे ब्लैक टेप गुड़ा देखो एमती देखो रेडियम लगेगा निहाती जरूरी। रेडियम न लगेले माछ मारी हब नहीं। देखो प्रत्येक गुड़ारे मोर रेडियम लगी एमती आपण मैंने भी रेडियम लगेबे। देखो बहुत दिन पर भाई माने मु माछ धरवाई आसी। ये मोर पानीर रिल एटा डेम डेम ये देखो डेम कमर ऑलराउंडर बहुत भल रड आ रिल भी बहुत भल। और आपण मैंने एमती चामच निहाती लगेबा जरूरी। तो भाई मु एका अच्छी आ वीडियो बनवाई बहुत असुविधा हम से क्षमा करदेव आ देखु। तो ठीक अच्छे भाई मु स्टार्ट करी ए लोकेशन। ठीक अच्छे भाई रही। देखा आग को कौन हो बड़ बुड़वा जामतिका रास्ता धारे धारे चलवा पड़े। ये भाई एमतिका रास्ता झटा बाड़ी बहुत अच्छी भाई। बाबारे एटा कि बड़ पथर रे बाबारे देखा भाई जगह तो बहुत भल भल अच्छे पटे। भाई देखो एत बड़ दरह गुड़ा बहुत गाड़िया अच्छी भाई। ये कुंभीर फुम्भीर ना तो एका आसी ना जाबुटी धरू टे दूर फिंगवाटा ही भल। ए भाई जगह तो बहुत भल अच्छे आ देखा एका अच्छी भाई वीडियो जो कैच हुए हेल्ले वीडियो करी। तो ठीक अच्छे भाई रोची। अरे भाई घर को जीवा संज हो गला आबनी जो काशी गुड़ा अच्छी आबनी भाई संज हो गला। बढ़िया लोकेशन थे माछ ना घर को जीवा घर को भी जीवा को पड़ेगा मत 8-10 किलोमीटर। अरे यार तो ठीक तो भाई माने वीडियो तो बन पारिली नहीं आ कौन करवा एका अच्छे आग को देखा। अरे यार माछ गुड़ा मुझे भूलिकी पड़े यार से ये वीडियो चक्कर माछ गुड़ा भूलिकी पड़े जाती जो उठ थई देछि सेठी आने पुणी भूली गली आर मत से
पत्थर उपरको उठा पड़ो। ए यार ये देखो ये माछ रखी देचे एगुड़ा पड़े आसूची भूलिकी एगुड़ा वीडियो चक्कर रही सब भूल पड़ू। तो ठीक अच्छे भाई चलिली भाई घर को। एटा मोर बैग ये मोर गाड़ी ये मोर माछ। बाय बाय बाय। जाऊँगी भाई घर को आ हबनी या माछ ये मोर गाड़ी एबे घर को जीवा बेड़ बुड़ी गला। जय जगन्नाथ नमस्कार बाय बाय फ्रेंड।